पाकिस्तान को चलाना है तो इम्पोर्टर को बचाना पड़ेगा। पोर्ट में कंटेनर रुल गए हैं। नहीं चलेगी, गुंडागर्दी नहीं चलेगी। प्याफ की क़यादत की सरबराही में जो आज एजिटेशन का ऐलान हुआ था, आपने देखा, कैमरे की आँख ने देखा कि पूरा लाहौर उमड़ आया है। बिला तफरीक उससे किसी सियासी जमात के झंडे के बगैर हर शख्स मियाँ जो निसार की क़यादत में, प्याफ की क़यादत में जिस तरह से अपने मसाइल का अंबार लिए यहाँ पे पहुँचा, ये तर्जमानी है इस बात की कि मुल्क के अंदर बिलखसूस लाहौर के अंदर बिज़नेस कम्युनिटी, इम्पोर्टर, ट्रेडर, छोटा से छोटा बड़ा दुकानदार और बड़े से बड़ा इंडस्ट्रियल जो आज यहाँ मौजूद था, इस बात का खुमाजी है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर माशी जो बदहाली की है वो इंतहा होती चली जा रही है। पोर्ट में कंटेनर रुल गए हैं, चाहे वो मेडिसिन का हो, चाहे वो टेक्सटाइल की मशीनरी का हो, चाहे वो एग्रीकल्चर का हो, चाहे वो किसी भी सेक्टर का हो। खुदारा होश के नाखुन लीजिए, पाकिस्तान को चलाना है तो इम्पोर्टर को बचाना पड़ेगा, वरना पाकिस्तान नहीं चलेगा। कहाँ है हुकूमत वक्त? वो हम देखना चाहती हैं कि हुकूमत कहाँ है। हम उनकी रीट को जानना चाहते हैं कि हुकूमत की रीट कहाँ है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रीट कहाँ है। मेरा जो फिनांस मिनिस्टर हैं वो आज से 3 महीने से लेकर जब से आए हैं वो मिसिंग पर्सन बन चुके हैं। We have witnessed so much difficult times together. Whether it was COVID-19 or it was economic crisis or the recent floods. But Kingdom Valley has always tried to ease and comfort our dealers and clients. In addition to that, another big surprise is coming soon. Get ready. It is happening now.